क्या नाम है आपका? पुष्पदीप सिंह। क्या प्रॉब्लम थी आपको? मेरे को शोल्डर में डिसलोकेट था और मेरे नेक तक पेन जा रहा था वो। क्या एज है आपकी? मेरी 19 है। इनका नाम पुष्पदीप जी है और इनको शोल्डर में पेन था, काफ़ी सर्वाइकल पेन था। हमने इनको पहले कपिंग किया है, कपिंग के बाद हम कायरो देने जा रहे हैं। देखो बॉडी लूज। रिलैक्स, सांस गहरी। कि कितने दिन में पुष्पदीप हमको? मेरे को 3 दिन ही हुए हैं यहाँ पे आए। पहले दिन तो मेरे को बहुत पेन था, अभी तो बिल्कुल रिलीव हो चुका है। थोड़ा बहुत है, वो भी ज़्यादा नहीं है, स्टिफनेस ही है थोड़ी सी, बाकी पूरा रिलीव है। बाकी अभी कोई मूवमेंट में कोई दर्द कर रहा है? नहीं, अभी कुछ नहीं है। बिल्कुल रिलैक्स लग रहा है। हाँ जी। ठीक है, थैंक यू।